एक बिल्ली ने चिड़िया के अंडों पर बुरी नजर डाली। धीरे धीरे पेड़ पर चढ़ने लगी। उसके मन में बस एक ही लालच था, अंडे खाना। चिड़िया ने खतरे को भांप लिया और जोर से चिल्लाई, चू चू। उसकी पुकार सुनकर आसपास के सारे पक्षी उड़ते हुए आ गए। कौआ, मैना, गौरैया, तोता, सबने मिलकर बिल्ली को घेर लिया। बिल्ली घबरा गई, उसे समझ नहीं आया क्या करे। चारों ओर से शोर और फड़फड़ाहट ने उसे डरा दिया। वह तुरंत पेड़ से कूदी और उल्टे पांव भाग निकली।